हाय फ्रेंड्स, दोस्तों मैं रिव्यू करने वाला हूँ नॉइस की एक हेडफोन की, नॉइस की एक ईयरबड की जो कि ब्लूटूथ की है और इसकी जो वेट है वो बड़ी लाइट वेट है फ्रेंड्स। दोस्तों इसकी साइज़ आप देख ही सकते हैं, बड़ी ही कॉम्पैक्ट साइज़ में आती है। इसकी डिज़ाइन बड़ी ही खूबसूरत है, बड़ी लाजवाब है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ इसकी कुछ फीचर्स, और सबसे पहले मैं बता दूँ इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं दिखाना चाहता हूँ आपको। यस, इसकी जो ईयरबड की जो वेट है, टोटल वेट है वो 18 ग्राम्स की है और 6.3 ग्राम्स की इसकी जो इच ईयरबड आती है उसकी साइज़ है फ्रेंड, वेट है सॉरी। और इसकी जो बैटरी लाइफ है वो है 110 mAh की, 110 mAh की। टोटल इसे चार्ज करने में फ्रेंड्स लगते हैं 2 घंटे, और ये आपको वादा करती है कि आपको 7 आवर्स की प्लेबैक टाइम देंगी, जो कि बहुत ही अच्छी है एक ब्लूटूथ ईयरबड के लिए। यहाँ पे बताया गया है कि इसकी जो ब्लूटूथ की वर्जन है वो है 5.0 और वाटर रेसिस्टेंट यहाँ पे बताया गया है IPS6। तो ओवरऑल तो ये बड़ी अच्छी लगी है फ्रेंड्स। चलिए इसे ज़्यादा टाइम ना लेते हुए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसके अंदर है क्या। तो फ्रेंड्स सॉरी, मैंने इसको अनबॉक्स कर दिया है पहले ही, और मैं बहुत ही क्यूरियस था इसे देखने के लिए। तो ये रही आपकी जो नॉइस X1 एयर है वो। इसे एयर इसलिए कहा गया है फ्रेंड्स कि ये बड़ी ही लाइट वेट की आती है। ये रही आपकी जो केस है, केस को रखता मैं बाहर, और मैं बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर आपको मिलता है क्या। तो यहाँ पे आपको मिला हुआ है इसके साथ एक डेटा केबल फॉर चार्जिंग। यहाँ पे आपको मिला है एक थैंक यू कार्ड, और इसमें बताया गया है कि आपको कैसे सर्विस वगैरह या फिर क्या करना है, आप इसे कहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। और इसके साथ आपको यहाँ पे मिला हुआ है एक यूज़र मैनुअल। तो यूज़र मैनुअल देखना आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा अगर आप देखते हैं तो। और इसके अंदर कुछ है नहीं। चलिए फ्रेंड्स इसे करते हैं हम लोग साइड। और हाँ, यहाँ पे ये आपको मिले हुए हैं, इसमें 2 साइजेस हैं फॉर योर ईयर, देख सकते हैं। एक इसके साथ में है और यहाँ पे 2 है। इसका मतलब इसमें टोटल आपकी जो ईयर की साइजेस हैं उसके अकॉर्डिंग आपको दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अब इसकी जो मेन यूनिट है वो। तो आप देख ही सकते हैं कि ये इसमें नॉइस की जो हेडफोन की जो केस है वो बड़ी खूबसूरत है, मेटेलिक डिज़ाइन है। आप इसे पॉकेट में भी कैरी कर सकते हैं। बड़ी छोटी, बड़ी लाइट, सच में ये बहुत ही लाइट वेट है, बड़ी कॉम्पैक्ट साइज़ की आती है फ्रेंड्स, इसलिए मुझे ये बहुत ही पसंद आई। यहाँ पे आपको मैं अगर दिखाता हूँ, ये रही, मैं जूम करूँ अगर तो दिखा दूँ आपको। ये है आपकी 2 छोटी छोटी नॉइस की ईयरबड्स, और ये बड़ी खूबसूरत है। यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि ये मैग्नेट की है फ्रेंड्स, और बड़ी खूबसूरत है। ये रही, इसे ओपन और क्लोज। यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपको इसे यहाँ से चार्ज करना है USB 2.0। और बॉक्स तो मुझे बहुत ही खूबसूरत लगी है फ्रेंड्स, सच में ये बहुत ही खूबसूरत है। आप इसे पॉकेट में भी कैरी कर सकते हैं, कहीं जा रहे हैं फिर भी। सच में ये बड़ी खूबसूरत है। यहाँ पे आपको मिलता है, ये रही आपकी जो ब्लूटूथ जो ईयरबड है वो, ये लेफ्ट है, और ये रही राइट। यहाँ पे आपको लाइट मिलता है इंडिकेशन के लिए कि ये कनेक्टेड नहीं है फ्रेंड्स, अभी ये सर्च कर रहा है। और ये है चार्जिंग डॉकेट, दोनों में सेम है, लेफ्ट एंड राइट। इसे करना है, चूँकि ये मेरे फ़ोन से कनेक्टेड है फ्रेंड्स, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये कैसे कनेक्ट करता है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये आप देख सकते हैं इसकी जो लुक्स हैं वो बड़ी खूबसूरत है फ्रेंड्स। टोटल ये मैग्नेटिक टोटल ये मेटल फिनिश में है। जो नॉइस की जो टेक्सचर है आप देख सकते हैं यहाँ पे, वो बड़ी खूबसूरत है, बड़ी लाजवाब। सच में ये बहुत ही लाजवाब किस्म की हेडफोन्स है। ये टोटल बड़ी लाइट वेट है। इसकी कनेक्टिविटी भी बड़ी अच्छी है। 10 मीटर की इसकी जो नॉर्मल 10 मीटर की रेंज होती है वो है। और मैं बता दूं कि होते कैसे हैं कनेक्ट। मैंने इसे रखा नीचे, और जैसे ही आप देख सकते हैं कि
मैंने इसे जैसे ही केस से निकाला ये ऑटोमेटिक पेयर्ड हो जाती हैं फ्रेंड्स। मैं आपको, चूँकि ये मेरे फ़ोन से कनेक्टेड थी, जैसे आप इसे रखते हैं केस के अंदर में ये डिस्कनेक्टेड हो जाती हैं आपके फ़ोन से। मैं यूज़ कर रहा हूँ ऑनर की 8X। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी ब्लूटूथ है ऑन, और जैसे मैंने इसे केस से निकाला ये ऑटोमेटिक पेयर हो जाती हैं। इसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं फ्रेंड्स। अगर आप चाहें तो इस हेडफोन को आप सिंगल भी सुन सकते हैं या फिर डबल भी सुन सकते हैं। जैसे मैंने इसे निकाला ये आप देख सकते हैं कि ये ऑटोमेटिक पेयर हो जाएंगे फ्रेंड्स। देखिए ये यहाँ पे। अगर हम बात करते हैं इसकी कनेक्टिविटी के बारे में, तो ये इसकी कनेक्टिविटी बड़ी ही स्ट्रॉन्ग है। अगर आप 10 मीटर के रेंज में कहीं भी जाते हैं फ्रेंड्स तो ये ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन के साथ पेयर्ड रहती हैं। इसकी कनेक्टिविटी टूटती नहीं है बीच में फ्रेंड्स, ये सबसे बड़ी बात है। और इसकी बैटरी लाइफ के बारे में मैंने आपको बताई है, ये 7 आवर्स आपको प्लेबैक देती हैं। और अगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसकी फ़ंक्शन के बारे में कि ये कैसे काम करती है, तो सबसे पहले समझिए, ये ऑन करते ही आप जैसे आप इसके फ़ोन के साथ कनेक्ट करते हैं यानी फ़ोन के साथ आप इसे पेयर करते हैं, आपके फ़ोन के साथ पेयर्ड हो जाती हैं। और जैसे ही आप इसे इसकी जो केस है, आप केस से जैसे ही आप इसे निकालते हैं ये ऑटोमेटिक पेयर हो जाती हैं आपके फ़ोन के साथ। और ये कैसे काम करता है, चूँकि ये टच पैनल है फुल्ली, आपको क्या करना है, ये अगर आप राइट हैंड साइड की जो ईयरबड है इसमें आप सिंगल प्ले करते हैं। जैसे मान लीजिए आपने कोई म्यूज़िक प्ले किया हुआ है, आप जैसे ही इसे राइट क्लिक करते हैं फॉर वन टैप, तो ये प्ले या फिर पॉज करती है म्यूज़िक को। अगर आप इसे राइट में ही डबल टैप करते हैं तो ये गाना को नेक्स्ट करेगी, सॉन्ग को नेक्स्ट करेगी। और जैसे ही आप लेफ़्ट को डबल टैप करते हैं ये प्रीवियस सॉन्ग में आ जाएगा, प्रीवियस साउंड ट्रैक में। और अगर आपको इसको वॉल्यूम इंक्रीज़ करना है फ्रेंड्स, तो आपको राइट हैंड वाली जो है इसको सिंगल आपको प्रेस करके रखना है फॉर 1 सेकेंड, और ये वॉल्यूम को इंक्रीज़ करता रहेगा, ठीक है। और साइमल्टेनियसली जैसे आप इसको लेफ़्ट वाले को प्रेस करके रखते हैं फॉर सम टाइम्स, ये वॉल्यूम को डिक्रीज़ करेगा। अगर आप 3 सेकेंड के लिए इसको प्रेस करके रखते हैं तो आपकी फ़ोन अगर एंड्रॉयड की है तो ओके गूगल असिस्टेंट में कनेक्ट करता है। अगर आपकी फ़ोन एप्पल की है तो ये हाय सिरी के साथ काम करता है। मतलब बात बाकी कहें कि अगर इसकी लुक्स की, तो इसकी लुक्स बड़ी धांसू है, बहुत ही अच्छी है। और मैंने इसको परचेज़ किया 1999 में। इसकी जो अगर आप साइट में देखें तो इसकी मार्केट प्राइस है 2999। अगर आप इसे अमेज़ॉन या फिर फ्लिपकार्ट से परचेज़ करते हैं तो इसकी प्राइस आपको मिल जाएगी 1999। तो फ्रेंड्स अगर आप इस हेडफोन को परचेज़ करना चाहते हैं फ्रेंड्स तो जल्दी से परचेज़ कर लीजिए, क्योंकि ये आपको बहुत ही गजब की लुक देने वाली है। मुझे तो ये बहुत बड़ी ही अच्छी लगी है हेडफोन, और इसमें आप और कुछ ज़्यादा बताने लायक है नहीं। अगर आप इसे परचेज़ करते हैं आप खुद ही जान जाएंगे इसके बारे में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।